हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को चैप्टर 4 साउंड ऑफ वावेल ई पढ़ाने जा रही हूँ। इसे मैंने पहले भी मैं पढ़ा चुकी हूँ, तो आज मैं इसे एक बार फिर से पढ़ा रही हूँ, जिसे आप ध्यान से सुनेंगे। आप लोग तो सबसे पहले आप लोग अपनी इंग्लिश की बुक निकालिए और उसमें चैप्टर 4 साउंड ऑफ वावेल ई निकाल लिया आप लोगों ने। आप लोग जानते हैं और मैंने आप लोग को बताया भी है कि इंग्लिश में जो 26 लेटर होते हैं उनमें 5 लेटर वावेल होते हैं और 21 जो होते हैं वो कॉन्सोनेंट होते हैं। तो साउंड ऑफ वावेल होते हैं A-E-I-O-U, A-E-I-O-U, ये 5 लेटर जो होते हैं ये वो वावेल होते हैं। तो आज मैं आप लोग को पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को साउंड ऑफ वावेल ए से लेटर पढ़ाया था। आज मैं आप लोग को साउंड ऑफ वावेल ई से कुछ लेटर्स पढ़ा रही हूँ, जिसे आप लोग ध्यान से सुनेंगे, ध्यान देंगे और इसे याद भी करेंगे। यहाँ देखिए, साउंड ऑफ वावेल ई, ये वर्ड ज़्यादातर 3 लेटर वर्ड्स होते हैं और ये CBC बेस के वर्ड्स होते हैं। CBC बेस यानी कि कॉन्सोनेंट, वावेल और कॉन्सोनेंट, और ज़्यादातर ये 3 लेटर वर्ड्स होते हैं। जैसे ये देखिए 3 लेटर वर्ड्स यानी कि 3 लेटर्स इस वर्ड में होते हैं, और CBC यानी कि T ये कॉन्सोनेंट हो गया, E वावेल हो गया और N फिर कॉन्सोनेंट हो गया। तो ये CBC बेस के वर्ड हो गए। तो आइए मैं इसे एडिट करके आप लोगों को बता रही हूँ। ये देखिए, TEN 10, TEN 10, DEN den, PEN pen, PEN pen, LEG leg, KEG keg, PEG peg, JET jet, ये देखिए जेट का पिक्चर है, PET pet, TENT tent, VEST vest, REST rest, GUST guest। और यहाँ पे देखिए, यहाँ नेक्स्ट पेज में यहाँ पे भी कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, ये भी 3 लेटर वर्ड्स हैं। और साउंड ऑफ वावेल ई चैप्टर साउंड ऑफ वावेल ई के ये भी हैं और 3 लेटर्स वर्ड्स हैं। और यहाँ पे ये रेमिंग साउंड भी बना रहे हैं ये सारे वर्ड्स। यहाँ देखिए, जैसे कि बेट, रेमिंग साउंड उन्हें बोलते हैं जिनकी इंडिंग ध्वनि, जिस वर्ड की इंडिंग ध्वनि एक जैसी मिलती है वो रेमिंग वर्ड्स होते हैं, यानी कि जिनकी अंतिम ध्वनि एक समान होती है। जैसे यहाँ देखिए, BET बेट, GET गेट, JET गेट, NET नेट, SET सेट। यहाँ पे सभी में ये ET ये जो अंतिम ध्वनि है एक जैसी है। तो ये रेमिंग वर्ड्स हो गए, बेट, गेट, जेट, नेट, सेट। इसी तरह से यहाँ भी हैं बेड, रेड, फेड, बेड, लेड। और यहाँ भी है, यहाँ देखिए, यहाँ ये नेस्ट, NEST नेस्ट, नेस्ट, वेस्ट, इससे भी रेमिंग वर्ड्स बनते हैं। वेंट, सेंट, वेंट, सेंट, ये भी रेमिंग वर्ड्स हो गए। यहाँ पे रेंट, सेंट, यहाँ पे सेंट, रेंट, ये भी रेमिंग वर्ड, इससे भी रेमिंग वर्ड्स बनते हैं। नेक्स्ट में आइए, यहाँ पे यहाँ पे देखिए, बेंड, सेंड, लैंड, यहाँ भी रेमिंग वर्ड्स बन रहे हैं। तो इसी तरह से इसमें से आप कुछ रेमिंग वर्ड कम से कम, जैसे कि साउंड, इंडिंग साउंड जिसकी ET है उससे 5 रेमिंग वर्ड याद कर लेंगे, और जिन वर्ड्स की इंडिंग साउंड ED है उनसे भी 5 वर्ड याद कर लेंगे। और नेक्स्ट में ये देखिए, मैं आप लोगों को एक्सरसाइज क्वेश्चन बता रही हूँ, जिसे आप देखिए। यहाँ पे है, इन सर्किल द वर्ड विच डज नॉट रेम इन ईच क्लाउड, वन हैज़ बीन डन फॉर यू। यानी कि यहाँ पे जो रेमिंग वर्ड यहाँ पर जो दिए हुए हैं, इसमें ये 3 वर्ड्स हैं, इसमें जो रेमिंग वर्ड्स नहीं हैं उन्हें इन सर्किल कर देना। जैसे यहाँ देखिए, पेन, हियर, फियर, तो हियर और फियर ये रेमिंग वर्ड्स हैं, पर ये रेमिंग वर्ड्स नहीं, ये पहले सर्किल किया हुआ है। इसी तरह से नेक्स्ट में भी आप देख रहे हैं, यहाँ पे हैन, पेन और पेन, तो यहाँ पे हैन और पेन रेमिंग है और ये पेन रेमिंग नहीं है, तो इसे सर्किल कर देंगे। ये देखिए, यहाँ पे लेग, पिग, केग, ये इसमें लेग और केग रेमिंग है और पिग रेमिंग नहीं है, तो इसे सर्किल कर देंगे। तो इसी तरह से आप लोग इसे कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट में यहाँ देखिए, यहाँ पे है अंडरलाइन द वर्ड दैट मैच द पिक्चर, वन हैज़ बीन डन फॉर यू। यहाँ पे पिक्चर के साथ कुछ वर्ड दिए हुए हैं, और जिनका भी नेम इन पिक्चर के साथ मैच करेगा
यहाँ पे कुछ पिक्चर दिए हुए हैं और कुछ वर्ड्स भी हैं, तो ये और इनके सामने ये वर्ड्स हैं। तो इन वर्ड्स में से जिनका भी नेम इस पिक्चर के साथ मैच करेगा उसे अंडरलाइन करना है। तो फर्स्ट में देखिए सेल, केग, हैन, बेट। तो यहाँ पे ये केग यहाँ पे पिक्चर के साथ ये मैच कर रहा है तो इसे अंडरलाइन करेंगे। यहाँ देखिए ये लेग की पिक्चर है, तो यहाँ पे है मैस, पैक, लेग, सेल। तो यहाँ पे ये लेग ये पिक्चर के साथ ये मैच कर रहा है तो इसे अंडरलाइन करेंगे। इसी तरह से सबको अंडरलाइन करना है। नेक्स्ट में है ड्रॉ अ लाइन टू मैच द वर्ड्स डैट रेम, वन हैज़ बीन डन फॉर यू। यहाँ पे लाइन ड्रॉ करके जिन वर्ड्स की जो रेमिंग वर्ड हो रहे हैं, जिनकी एंडिंग साउंड एक जैसी हो रही है, उसे मैच करना है। तो यहाँ पे देखिए SEL सेल, YEL यल, ये मैच किया हुआ है पहले से। तो यहाँ पे नेक्स्ट में होगा GET गेट, LET लेट, ये इनकी एंडिंग साउंड एक जैसी हो रही है तो इसे मैच करेंगे। फेड के साथ लेड, डेन, मैन। इस तरह से डेन और मैन इनकी एंडिंग साउंड एक जैसी हो रही है तो इसे मैच किया। इसी तरह से इसे कंप्लीट कर लेंगे। तो आप लोग इसे कंप्लीट कर लेंगे अपनी बुक में। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स।